हेलो दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा अपनी वीडियो पर साउंड कैसे ऐड करें। सबसे पहले आपको क्रोम ब्राउज़र ओपन करना है। सर्च ऑप्शन में जाकर आपको यूट्यूब साउंड लाइब्रेरी सर्च करना है। सर्च करने के बाद पहले ऑप्शन पर क्लिक करना है, इसको ओपन करना है। जैसे ही ओपन होगा आपके सामने काफ़ी सारे म्यूज़िक के ऑप्शन आ जाएंगे, जैसे कि ये आ गए हैं। आप इनमें से कोई भी म्यूज़िक ऐड कर सकते हैं। अगर आपको कोई म्यूज़िक सर्च करना है तो ये 3 लाइन पर क्लिक करें। यहाँ पे आप ट्रैक टाइटल, जेनरी, मूड, आर्टिस्ट नेम, ऊपर सर्च बार में जाकर सर्च भी कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें।